गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी ठीक ही हूँ। कल थोड़ा सा तबीयत ख़राब हो गया था, जिसकी वजह से आज थोड़ा सा लेट उठी हूँ। तो अब मैं जा रही हूँ नाश्ता करने के लिए। तो आप लोगों ने मेरी फर्स्ट ब्लॉगिंग नहीं देखी है तो देख लीजिएगा, ये मेरी दूसरी ब्लॉगिंग है। तो अब मैं जा रही हूँ नाश्ता करने के लिए, तो अब नीचे चलते हैं। तो अब मैं किचन में आ गई हूँ और मेरे यहाँ रात का चावल का पीठा बचा हुआ था। तो मेरे मन में ये आइडिया आया कि पीठा रखा है तो उसका कोई नाश्ता बनाया जाए। तो वो मैं उसी को ही तोड़ रही हूँ। अच्छा ये बताइए कि आपके यहाँ पीठा बोला जाता है या फरा बोला जाता है। हमारे यहाँ तो दोनों ही बोला जाता है, आप बताइए। इधर मैं मम्मी से बात कर रही हूँ। मम्मी मेरी कह रही हैं कि मुझे किचन में काम है। तो मम्मी को भी किचन में काम था और मुझे भी नाश्ता बनाना था। दरअसल मेरा किचन जो है वो बहुत छोटा सा है और उसमें एक टाइम में एक ही पर्सन आ सकते हैं। तो इसलिए मैंने मम्मी से कह दिया ठीक है आप भी पहले कर लो। तो वो ही थोड़ी देर बाद में आती हैं, फिर अपना काम करती हैं। शायद आप लोग ऊपर की साइड देख रहे हैं, कैमरे में ब्लर ब्लर आ रहा है। तो लाइटिंग की प्रॉब्लम है, लाइट की वजह से ही ऐसा आ रहा है। क्योंकि लाइट जब कैमरे के सामने पड़ता है तो कोई भी पर्सन होगा तो उसकी कैमरे में वीडियो अच्छी नहीं आएगी, तो उसके लिए सॉरी। इधर जब तक मम्मी को काम है तब तक मैं इन लोगों के साथ थोड़ी सी मस्ती कर रही हूँ, क्योंकि ये आपस में बात कर कर के हंस रहे थे। और इधर देखो चंटू मेरा डॉगी, वो भी बैठा हुआ है। मेरे डॉगी का नाम चंटू है, जो अब मेरी छोटी बहन से देखिए कैसे दुलार कर रहा है। वो भी इन लोगों से बहुत प्यार करती है, वो इन लोगों की केयर वो ही करती है। इधर मैं किचन में आ गई हूँ। मैंने कढ़ाई में तेल रखा और नाश्ता बनाने के लिए तैयार हो गई हूँ। तब उसने मैंने सरसों और राई डाला, फिर मेरे जो बचे रात के चावल के जो पीठे थे वो डाल दिए। फिर उसके बाद थोड़ा सा मैंने इनको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया। फ्राई करने के बाद इसमें काली मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च और नमक डाल करके इसको फिर से चला लिया। इधर मेरा नाश्ता थोड़ी देर में रेडी हो गया है, प्लेटिंग भी कर दी है। इन लोगों ने नाश्ता खाना स्टार्ट भी कर दिया है और इन लोगों का नाश्ता बहुत अच्छा ही लगा। मैं कमरे में आ गई हूँ। कमरे की हालत बहुत ही बुरी हो रखी है, बहुत ही कंजेस्टेड है। अब मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ, पर शुरू तो करना ही है।
बहन देखो डॉगी से बहुत प्यार करती हूँ। उनको नहलाना धुलाना, खाना खिलाना, उनकी साफ़ सफाई, सारा जिम्मा उसी के हाथों में रहता है और उसको ये सब करना अच्छा भी लगता है और वो मन से ही करती है इन लोगों की केयर। इधर मेरा डॉगी आता है तो मैंने जल्दी से कमरा बंद कर लिया क्योंकि वो नहाया हुआ है तो वो पूरे कमरा में छींटे कर देता और सब कमरा गीला कर देता, तो इसलिए मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। इधर मेरा काम फिनिश हो चुका है और मुझे लगता है कि आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई लव यू।